फैक्ट नंबर 7, हमारे मुंह में एक घंटी की तरह जो लटका रहता है इसे युवलक कहते हैं। इसी की वजह से हमें खर्राटे आते हैं। फैक्ट नंबर 6, यदि जहर की एक्सपायरी डेट निकल जाए तो क्या वो जहरीला नहीं होगा? आपको क्या लगता है गाइस? एक्चुअली ये डिपेंड करता है कि जहर किस प्रकार का है और उसमें क्या क्या केमिकल्स मिले हैं। एक्सपायरी डेट आने के बाद उसमें दो तरह की संभावनाएं हो सकती है, या तो जहर कम जहरीला हो सकता है या अधिक जहरीला हो सकता है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना एंड शेयर करना, और हमारे चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।